हेलो गाइस, मेरा नाम है अफ्ताब। आप सभी का इस नए वीडियो में स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग सीखेंगे कि यूट्यूबर लोग अपने वीडियो में फनी वीडियो कैसे ऐड करते हैं। तो आज हम वही सीखेंगे कि हम लोग कैसे अपनी वीडियो में फनी वीडियो ऐड कैसे कर सकते हैं, वो लोग कहाँ से पाते हैं। तो वही सीखेंगे आज। तो चलते हैं, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे हम। ये रहा हमारा क्रोम ब्राउज़र, इसे ऊपर हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ सर्च बार है, यहाँ पर सर्च करेंगे, लिखेंगे माई इंस्टेड साउंड। ये आप लोगों को ध्यान से सर्च करना है, इसे ध्यान से सर्च करना है, कोई स्पेलिंग गलत ना हो। उसके बाद पहले या दूसरे वेबसाइट पे चले जाना है। यहाँ पे आप लोगों को फनी वीडियो बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। जैसे ये देखो, ये भी देख लेते हैं। अगर आप लोगों को ये सब वीडियो फनी वीडियो अच्छा लग रहा है, अगर आप लोग और चाहते हैं तो यहाँ से सर्च बार में ऊपर से सर्च कर सकते हैं। जैसे हरी राम, ये वाला भी बहुत फेमस है। पहला सुनते हैं। हे प्रभु, हे हरि राम, जय जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हो? हे हरि राम, जय जगन्नाथ और यहाँ पे चलो, ये वाला भी सर्च कर लेते हैं। ये भी बहुत फेमस है। ऐसे बहुत सारा मंगा सकते हैं। जैसे है हैकर, तो ये भी सुन लेते हैं। ये भी सुन लेते हैं। जमाना है लोंडो में रोला। अगर आप लोग इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे सर्च बार, यहाँ पे नीचे ही लिखा है इसके। मान लीजिए यही वीडियो मुझे डाउनलोड करना है तो इस पर ही क्लिक कर देंगे और थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे MP3 का एक ऑप्शन आ रहा है, MP3। तो MP3 पे हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे तो ये सीधा आपके गैलरी में चला जाएगा। अगर आप लोगों को ये फनी वीडियो गैलरी में से भी आप अपने वीडियो में नहीं ऐड कर पा रहे हैं तो कमेंट में लिखे फनी वीडियो, मैं इस पे भी वीडियो बना दूंगा। आप सभी ने देखा कि हम लोग अपने वीडियो में कैसे फनी वीडियो ऐड करते हैं। तो ऐसे ही वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।